बच्चे का रात भर खांसना, छाती में बलगम जमा हो जाना, बार बार जुकाम होना और जुकाम के मारे ना खुद सोना ना माँ को सोने देना। हाय एवरीवन, इट्स मी संध्या ठाकुर, योर चाइल्ड मोटिवेटर एंड टीचर। वेलकम बैक टू माय चैनल टाइनी सीड्स। सो पेरेंट्स, आज की वीडियो नवजात शिशु से लेके बड़े बच्चों तक के लिए बहुत ही यूजफुल रहने वाली है, इसलिए प्लीज मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि वीडियो को एंड तक जरूर देखें। किसी भी मौसम का बदलाव का असर हमारे बच्चों में बहुत जल्दी देखा जाता है। जैसा कि अभी हम देख रहे हैं, सर्दियों का मौसम है और सर्दियों में बच्चे को सर्दी, जुकाम, खांसी और छाती में बलगम इकट्ठा हो जाना बहुत ही कॉमन है। लेकिन इन सब चीज़ों से क्या होता है कि अगर वो बार बार वो सब चीज़ें हो रही है, सर्दी, खांसी, जुकाम बच्चे को बार बार हो रहा है, तो बच्चे का जो स्वास्थ्य है वो गिरता जाता है और उसके जो इम्यूनिटी पावर है, जो उसका इम्यून सिस्टम है, वो कमज़ोर हो जाता है। तो हमें क्या करना चाहिए कि इस टाइम पे हमें थोड़ी सी सावधानी बरतने की कुछ ज़रूरत होती है और कुछ हमारे पास ऐसे घरेलू उपचार होने चाहिए जो हम इस समय में इस्तेमाल कर सकें। तो आज की वीडियो, जो बच्चा बार बार इन सब चीज़ों से सफ़र कर रहा है और जिस बच्चे को अभी तक सर्दी, खांसी, जुकाम नहीं हुआ है, दोनों के लिए ही उपयोगी रहने वाली है। मैं ऐसा एक घरेलू उपचार आपके लिए लेकर आई हूँ। एक ही चीज़ को आप कैसे 3 तरीके से आप उसका उपाय कर सकते हो, आज मैं आपको वो वीडियो में डिस्कस करने वाली हूँ। तो प्लीज़ वीडियो के साथ बने रहिए और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। सो पेरेंट्स, आज के घरेलू उपचार में मैं लेकर आई हूँ लहसुन का उपयोग आप कैसे कर सकते हैं तरह तरह के तरीकों से। नंबर 1, लहसुन को छील लीजिए, उसकी 7 से 8 कलियां आप लेंगे और कम से कम भी आधी कटोरी आप तेल का लेंगे। उस तेल को आप अच्छे से गर्म कीजिए और लहसुन को आप चाहो तो क्रश करके भी डाल सकते हैं और चाहो तो आप उसको साबुत भी डाल सकते हैं और उस तेल में उस लहसुन को अच्छे से पकने दीजिए। जैसे ही वो तेल उबलने लग जाएगा, उसके बाद आप उसको ठंडा होने दीजिए। ठंडा होने के बाद आप एक कंटेनर में, मतलब बोतल में, उसको पलट के रख दो, क्योंकि आपको बार बार बनाने की ज़रूरत नहीं है कि आप जितनी बार इसका इस्तेमाल करोगे उतनी बार आपको नया बनाना है। इस बने हुए तेल का ही आप बार बार इस्तेमाल करोगे। अब जैसे ही तेल ठंडा हो जाता है, उसको आपने उस कंटेनर में डाल दिया है। अभी मैं आपको बताने वाली हूँ कि इसका आपने यूज़ कैसे करना है। पेरेंट, जब भी आप ये तेल इस्तेमाल करोगे, तेल ध्यान रखना, तेल जो है वो गुनगुना ही होना चाहिए। ठंडे तेल की आप मालिश नहीं करोगे। अभी आपने मालिश कैसे करनी है, आप इस तेल को लेंगे और बच्चे के दोनों हाथ में, यहाँ पर पाम में, उसको अच्छे से ऐसे करके मसाज करेंगे। दोनों हाथ में, छाती में अच्छे से बच्चे की मसाज करेंगे। बैक साइड में आप उसकी मसाज करेंगे और पैर के तलवों को उसको अच्छे से उसकी घिसाई करेंगे। ये है इसका यूज़ करने का तरीका। तो पेरेंट्स, जब भी आप ये तेल की मसाज करेंगे तब थोड़ी सी आपको सावधानी बरतने की ज़रूरत है। जब भी आप ये तेल की मसाज करें, बच्चे को बिल्कुल भी हवा नहीं लगनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि ऊपर फैन चल रहा है और आप नीचे उसको मसाज कर रहे हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। और कोशिश कीजिए कि जब आप ये मसाज करते हैं उसके बाद आपका बच्चा सो जाए और उसको ढक लपेट के आप थोड़ी देर के लिए सोने दीजिए। तो इसका असर बहुत जल्दी होगा और जो भी उसकी छाती में बलगम वगैरह जमा हुआ है वो हो सकता है जाए या स्टूल के जरिए वो पास हो जाएगा। नंबर 2, आप 7 से 8 कलियां लहसुन की लेंगे और आधा चम्मच उसमें खड़ी मेथी डालेंगे, आधा चम्मच उसमें जो है आप अजवाइन डालेंगे। इन तीनों चीज़ों को लेकर या तो आप तवे में इसको रोस्ट करेंगे या फिर आप कढ़ाई में भी इसको रोस्ट कर सकते हैं। रोस्ट करने के बाद आपने क्या करना है, एक साफ सुथरा कपड़ा आपके पास होना चाहिए। इन तीनों चीज़ों को उस कपड़े में डाल दीजिए और उसकी एक पोटली सी बना दीजिए। इस पोटली के साथ आपने बच्चे की छाती की अच्छे से सिकाई करनी है। बैक साइड में भी आप उसकी सिकाई कर सकते हो। इससे होगा क्या, जो तीनों चीज़ें हैं उस जमे हुए बलगम को और कफ को और जो भी सर्दी है उसको ऑब्जर्व कर लेगी और बच्चे का जमा हुआ कफ जो धूल के जरिए वो पास हो जाएगा। पेरेंट्स, जब आप पोटली के साथ सिकाई करेंगे तब थोड़ी सी सावधानी बरतिए। पोटली आपकी ज़्यादा गर्म नहीं होनी चाहिए। आप पहले उसको अपने हाथ में या अपनी छाती में लगा के देखिए कि बच्चा उसको सहन कर सकता है कि नहीं। ऐसा नहीं है आपने बहुत ज़्यादा गरम रख दिया और बच्चे के ब्लिस्टर वगैरह आ गए। जो उनकी स्किन है वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होती है, तो इस बात का प्लीज़ आप ध्यान रखिए। और उसके बाद आप कोशिश कीजिए कि बच्चे को सुला दीजिए, लेकिन सुलाने से पहले जिस जगह में आप बच्चे को सुलाएंगे उसके बिस्तर को थोड़ा सा आप गर्म कर लीजिए, या तो प्रेस फेर दीजिए या कोई गर्म चीज़ से उस जगह को गर्म कर दीजिए और उसके बाद उसको सुला दीजिए। इससे उसके सर्दी, जुकाम, खांसी में बहुत ही ज़्यादा असर होगा
और बहुत ही जल्दी जो है वो रिकवर करेगा। नंबर 3, आप अपने खाने में लहसुन, अदरक और मेथी का उपयोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए, क्योंकि अगर उसकी तासीर गर्म होती है, अगर आप ये गर्म चीज़ें सब लेते हैं तो वही चीज़ें आपकी जो है वो बच्चों में भी पास ऑन होती है, स्पेशली जो माँ बच्चे को स्तनपान करवाती है। और जो बच्चा खाना खा रहा है उसको जैसे खाना मतलब 1-1.5 साल के बाद, 2 साल के बाद बच्चा खाना खा सकता है, तो किसी भी तरीके से जो है थोड़ा बहुत लहसुन और अदरक और मेथी जो है वो बच्चे को ज़रूर खिलाइए। इन सब चीज़ों से बच्चे को बहुत ज़्यादा राहत मिलती है। पेरेंट्स, आज की जो वीडियो थी स्पेशली जो है वो नवजात शिशु के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है, क्योंकि वो बच्चे उन बच्चों को बहुत जल्दी सर्दी खांसी जुकाम होता है, तो उन बच्चों के लिए जो लहसुन वाला मैंने नुस्खा बताया है वो बहुत ही यूज़फुल है। तो प्लीज़ आप इसको आजमाइए और अपने बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम से बचाए रखिए। एंड में मेरी यही रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, स्पेशली उन पेरेंट्स के साथ जिनके यहाँ छोटे बच्चे हैं, ताकि उन तक भी ये नॉलेज पहुंचे। और अगर आपके पास कोई घरेलू नुस्खा है तो प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताइए, ताकि सारे व्यूअर वो जान सके और आपके नॉलेज को हम शेयर कर सकें। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को हिट करना ना भूलें, सो दैट सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।